أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. سابق آیت میں پانچ خصلتوں کا، پانچ عادتوں کا ذکر گزرا، جس کے بارے میں اس تاکید کے ساتھ وضاحت کی گئی تھی، یہ وہ 10 چیزیں ہیں جو کم و بیش پورے دین کو حاوی بھی ہوتی ہیں، دنیا کی ابتدا سے انتہا تک بھی تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے، تمام مقدس کتابوں کے ذریعے سے انسان کو پابند کیا جاتا رہا ہے، اور ہمیشہ انسانوں میں کی بڑی تعداد اسی جیسے خرابیوں میں مبتلا رہی، اسی کے خلاف ورزی کرتے رہے. پانچ چیزوں کا ذکر تھا، جس میں سر فہرست شرک سے متعلق اور سبھی چیزوں کے اندر ایک قاعدہ بتایا گیا تھا یا کرنے کی چیزیں بتائی گئی تھی. پہلے یہ تھا کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اس لیے کہ وہ تمہارا رب ہے، رب کے ساتھ ذکر ہے. ما حرم ربکم علیکم اللہ تشرکوا بھی شیئا، تم اپنے رب کے ساتھ جو تمہیں پیدا کیا، رکھا، زندہ رکھا، زندگی کے اسباب فراہم کر رہا ہے، جب تک چاہے رکھے گا، اس کے ساتھ مخلوقات میں سے کسی چیز کو اس کے برابری کا درجہ نہ دو، شرک نہ کرو. جب ایک حکم قاعدہ بتا دیا گیا تھا، جب شرک مت کرو تو اس کی عزت خود ثابت ہوگی، یعنی توحید کے قائل رہو، اللہ کو وحدہ لا شریک کا جو طریقہ قرآن وضاحت کرتا ہے، دین اسلام کی بنیاد جس کے اوپر ہے، اس کے اوپر قائم رہ کر اس کے تحت میں قائم کی گئی شریعت کو اختیار کر کے رہو، شرک مت کرو، یعنی توحید کے قائل رہو. دوسرا تھا ماں باپ کے ساتھ نیک اچھا برتاؤ کرو تو اس کی عزت خود ہی نکلے گی، ماں باپ کے کسی بھی قسم کی نافرمانی نہ کرو. پھر ناحق کسی کے قتل کا تیسرا حکم تھا، کھلم کھلا یا خفیہ طور پر ہر قسم کی برائی، خاص طور پر فحش، جس کے اندر سر فہرست تفصیل تھی زناکاری، جو کہ آج کے زمانے کا ایک عام رویہ، عام طور پر یہ فحش کاری علانیہ طور پر بھی ہے، خفیہ طور پر بھی ہے، بلکہ اس کو شایع نشان انسان سمجھنے لگا ہے. پھر ایک انسان کا یہ تصور کرنا ہے لینا، مجھے اولاد نہ ہو تو میری زندگی میں، میری کمائی کے اندر بڑی خیر و برکت ہو جائے گی. فخر و فاخر کے عنوان سے اولاد کو دنیا کی زندگی سے ہٹانے کا سوچنا، یہ خیال مت رکھو. وہاں تو واضح الفاظ میں تھا کہ قتل مت کرو، اس کی وضاحت و تفصیل قرآن کے نزول کے وقت پر جو تھی اس کی چیز بتا دی گئی تھی. یہ خاص طور پر کسی انسان کو بھی نہ قتل نہ کرنا، یہ خاص طور پر عام احکام کے ساتھ ساتھ خاص وصیت ہے تمہارے لیے، تمہارے رب کی. اسی سلسلے کو آگے بڑھتے ہیں آج کی اس آیت میں، کہ دیکھو یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ. ہڑپ کرنا تو الگ بات ہے، کھا جانا تو الگ بات ہے، یعنی ایسا خیال بھی نہ لاؤ.
यानी सख्ती के साथ मना किया गया। बुलूग से पहले किसी शख्स की औलाद हो, चाहे चंद दिन की हो, चंद महीने की हो, चंद साल की हो, मगर वो बालिग ना हुआ हो बच्चे, बाप का साया सर से उड़ जाए तो उसको यतीम कहते हैं इंसानों में। यहाँ अहकाम इंसानों के लिए अच्छा। जानवरों में यतीम किसको कहते हैं, परिंदों में यतीम किसको कहते हैं, उसकी भी एक अलग तफसील है। जानवर में बच्चे की माँ मर जाए तो वो बच्चा यतीम है। वगैरह। तो यह इंसानों से मुताल्लिक है कि यतीम के माल के करीब भी ना जाओ, जब तक कि यानी उसके माल की हिफाजत करो, जिसकी कफालत में है, जिम्मेदारी में है, सरपरस्ती में है, उसके लिए ताकि शादी करने का हुक्म खुद जो है, इस्तेताद जो रखता है उसी को शादी का हुक्म है। इस्तेताद में हक़ ज़ौजियत का अदा करना मैंने कबूल किया कि उनवान में खुद ब खुद ये दाखिल हो जाता है, लाजिम ज़रूरी फ़र्ज हो जाता है। उसको रहने के लिए घर का इंतज़ाम करना, खाने पीने का इंतज़ाम करना, कपड़े वगैरह का इंतज़ाम करना, बीमारी वगैरह अमराज के लिए की ज़िम्मेदारी कबूल करना, ये सारे के सारे ज़िम्मेदारियाँ बतौर फ़र्ज शौहर पर वाजिब होती हैं। तो गोया ये इस्तेताद रखने वाला ही शादी करता है, और जब साहिब औलाद होता है तो फिर औलाद की फिक्र भी करता है, अपनी ज़िंदगी को बाकी रखने के लिए कुछ कमाता धमाता जमा भी करता है। जब शादी कर रहा है तो गोया खुद रहते हुए अपनी अहलिया को, घर वालों को रहने की ज़िम्मेदारी खुद ब खुद जब आ रही है, ये सब इंतज़ाम के बाद अगर अल्लाह ताला उसको हयात तवील ना फरमाए, उसकी वजाहत कई जगह है, ये हमारी हिकमत है करते हैं ऐसा, अब वो बच्चे यतीम होते हैं। अब उसके माल की संभालने की ज़िम्मेदारी यतीम के ऊपर नहीं हो सकती पूरी तरह, तो उसके सरपरस्तों के लिए ताकीद है। और ये यतीम का मसला पुराने ज़माने का, झंझंगें ज़्यादा चलती हैं, झंझंग होती है, ये ज़रूरी नहीं। दूसरे किस्म के हादसात होते हैं, बीमारियाँ आते हैं, पुना पुना आते हैं, मुख्तलिफ कोई भी शक्ल होती है, तो उसके माल के करीब तक नहीं जाना। और उसके माल में सबसे अच्छा और बेहतर क्या तरीक़ा हो सकता है, उसको अपनाना, जिससे माल बर्बाद ना हो, ख़त्म ना हो, माल जूं का तू बाकी रहे। अगर हो सकता तो उसमें माल में इजाफे की क्या शक्ल हो सकती है, जायज़ हलाल पाक तरीक़े से। ये निगरानी कब तक करना, हत्ता यबलुगा शुद्दा, जब तक कि ये बच्चे यतीम अपने बदन की मजबूती ताकत कुव्वत तक जब न पहुंच जाए, जिसको बालिग होना कहते हैं, जिसको जवान बनना कहते हैं, जवान होना कहते हैं, यतीमी में वो समझ बच्चे में रहती नहीं। हत्ता के फिक्री मसला यहाँ तक भी है, नाबालिग बच्चा अगर कारोबार कर रहा है कोई चीज़, बालिग को उससे ख़रीदो फरोख्त करना भी नहीं चाहिए। अगर वो कारोबार कीमत चुकाने के उनवान से जब होते हो कि इतने में न इतने में इतने में, तो छोटी अकल के मुकाबले में बड़ी अकल वाला गालिब होगा, इम्कान बल्कि ज़्यादा इम्कान
वो जो कम उम्र की वजह से वो फरेब और धोखा खाने का इम्कान ज़्यादा है, इसलिए मना कर दिया गया। बालिग लोगों को नाबालिग बच्चों से ख़रीद फरोख्त करने से भी मना है। दूसरी शक्ल इंसान की अकल काम करती है, जैसे फिक्स रेट्स मुअय्यना कीमत के साथ है, उस पर चुकाने बढ़ाने घटाने की कोई गुंजाइश नहीं, तो ऐसी सूरत में करने में कोई हर्ज नहीं है। अब ये बुलूग तबीयत में इंसान के बदन में सख्ती मजबूती इस्तेहकाम वाली कैफियत कम से कम उम्र 15 साल से शुरू होती है। सारे शरीयत के आकाम वहाँ से जारी हो जाते हैं उस पर, लेकिन यहाँ जिस पर बुनियाद है हिफाजत की 15 से 30 साल के दरमियान वाली उम्र का नाम है, ये बालिग है। इसलिए उर्दू में इसको कहते हैं नौजवान है, जवान नहीं हुआ अभी, नौजवान है। 30 या 28 से 40 साल की उम्र इसको कहते हैं जवान, उससे पहले आदमी को है नौजवान, उर्दू की इस्तेलाह से यह है नौजवान। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास आदमी जिसको सही जवानी कहते हैं 25 साल में, उसे ये मसला नहीं समझना कि 25 साल से पहले उसकी के पर नमाज फर्ज नहीं हुई फलां, वो तो 15 साल से शुरू है। हकीकी अकल की खरीब खरीब पुख्तगी पूरी नहीं, चाहे बड़े बड़े काम अंजाम दे के भी बता दे नौजवान भी या जवान, 40 साल की उम्र से एक साल पहले भी नहीं। जो ही 40 साल की तकमील हुई अब उसकी अकल का एतबार, बचपन से अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम को अकल फिक्र फहम वाले अल्लाह ताला ने पैदा फरमाने के बावजूद भी, निगरानी करते हुए भी, हिफाजत फरमाते हुए भी, ठीक 40 साल की तकमील पर या तकमील के बाद ही नबूवत की जिम्मेदारियों को हवाले फरमाया। भले उससे कम उम्र में कमाल दर्जे का काम कारनामा भी करके बता देते क्यों ना हो, तो भी उसकी कमाल अखल का एतबार नहीं, इल्ला माशाअल्लाह अगर कोई नमूने हैं तो हैं, लेकिन एतबार हुक्म यही है। इसकी वजाहत पारे 4 में भी गुजर चुकी है, हत्ता यबलुगु अशुद्दहु। बाज़ मरतबा इस्तिस्नाई कैफियत बहुत कम, जवान होता उम्र बढ़ती 20 साल होते 30 होते 40 होते 60 साल आदमी भी बेवकूफ़ का बेवकूफ़ ही रहता है। अगर ये कहती ऐसा होते हुए 60 साल का भी हो जाए, कहते अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की तफसीर के मुताबिक उस वक़्त भी उसको यतीमी के इसमें शामिल कर अगर वो मुतालिबा भी करे, लड़े भी, ज़िद भी करे, उसका माल उसको देंगे नहीं अल्लाह का हुक्म की तामील व तकमील के लिए अपने ज़िम्मे रख कर उसके ऊपर सर्व करेंगे। इस मसले की वजाहत अगले पारों में और आएगी, पारे 15 में और ख़ास तौर पर आएगी। छठा हुक्म, 7वीं आदत, वाउफुल कैला वल मीज़ाना, मीज़ान वज़न से, मीज़ान वज़न का आला, तोल कर दी जाने वाली जितनी चीज़ें हैं उसकी जिद कैल, नाप कर दी जाने वाली चीज़ें, खरीदे जाने वाली बेचे जाने वाली चीज़ें, चाहे किसी भी किस्म की हो, मुस्तकिल कौम को हलाक व बर्बाद करने का जिक्र, कौम शुआइब अलैहिस्सलाम का जिक्र है,
एक से ज्यादा मर्तबा कलाम पाक है जो ताजराना मंडी समझी जाती थी, वो जो जहाँ रहते थे माल दौलत में आगे बढ़ते हुए वो वजाहतें जो हैं उसको टैली करते जाएं तो करीब करीब आज के ज़माने का ताजिर तबका बिजनेसमैन उसकी करीब करीब पूरी शक्ल वही समझ में आने लगती है जो आज के ज़माने में भी है। ये नाप और तोल में इंसान के अंदर सबसे ज़्यादा ख़राबी है। कुरान में एक से ज़ायद जगह बल्कि कसरत के साथ इस मसले की वजाहत है। पिछले अख़वाम में भी ये ख़राबी रही, गज़ब खुदावंदी उन पर नाजिल हुआ, दुनिया तक रहने वाली आखिर कौम के लिए भी। ख़ास तौर पर यह है कि देखो तुम अगर बर्बाद हो सकते हो, बर्बादी आ सकती है, अल्लाह का गज़ब हो सकता है। मिनुला इन चीज़ों में से एक चीज़ नुमाया तौर पर ये ख़रीद व फरोख्त वाली चीज़ों के अंदर कमी और ज़्यादती वाला मामला है। सूरह मुतफ़िफ़ीन उसी नाम से चे, उसके माना वही चे। मुस्तकिल एक सूरह का नाम है। अब यहाँ हुक्म है, उनकी बुराइयों का जिक्र है, न मानने पर अजाब का जिक्र है। अब इस उम्मत के लिए कैल और मीज़ान के अंदर पूरा पूरा मुकम्मल, ज़रा भी कम नहीं। इस पहलू को इख्तियार करने वाले के लिए फजीलत भी बहुत बड़ी। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इन्नत तुज्जार अल उमाना, अमीन की जमा दयानतदार, इन्नत तुज्जार अल उमाना माल अंबिया यौम अल खियामा औ कमा क़ाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। दयानतदार अगर ताजिर है, अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जैसे दर्जे उसको आखिरत में अल्लाह ताला नसीब फरमाएगा। अब इसकी रोशनी में और दूसर वजाहत भी है, बंदे का हर ऐसा काम, ईमान नामे ज़िंदगी के हर शोबे से अल्लाह के बताए तरीक़े के साथ जुड़ना, सिर्फ नमाज का नाम ईमान नहीं है, क्योंकि नमाज ईमान की चीज़ों में से दीन इस्लाम का अहम रुकन है। सिर्फ तस्बीह फेर लेने का नाम ये नहीं है, बल्कि जिक्र की सबसे बड़ी अहमियत है। उसने ईमान की वजाहत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबऊना व बिज़ातु शौबतन, 70 और बिज़ा इतने शोबे हैं। अरबी में बिज़ातुन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है 3 से लेकर 9 तक। 70 पर 3 से लेकर 9 तक, यानी 73 था 1 कम 80 तक। इतने शोबों को एक जगह कर जमा करके देखो तो वो है ईमान, वो चीज़ें जमा तो वो है मुसलमान, वो है मोमिन। मुख्तलिफ हदीसों में सब इसमें कुरान के मुख्तलिफ आयतों में सब फैला हुआ है। सबसे बड़ा शोबा उसमें फरमाया तौहीद का, ला इला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। सबसे अदना शोबा, आखिरी छोटा शोबा उसमें, इमातुल अज़ा अन तारीख़ सदाक़त, किसी भी इंसान को किसको तकलीफ़ पहुँचेगी, अजियत होगी, खाली इस ख्याल से किसी को पहुँचे ना पहुँचे, मेरे